शांति जी प्लीज पिक अप द कॉल। मिसेस शांति प्लीज पिक अप द कॉल। शांति जी आपका कॉल आ रहा है। कोई आपको कॉल कर रहा है क्योंकि आपसे बात करना चाहता है तो आपके पास कॉल लगा रहा है। प्लीज पिक अप द कॉल शांति जी। मिसेस शांति प्लीज पिक अप द कॉल। शांति जी आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है तो आप अपना कॉल उठाकर बात करें और जानें कि आपसे बात करना है उससे। मिसेस शांति प्लीज पिक अप द कॉल। शांति जी आपका कॉल बहुत देर से बज